एम बैक एंड स्वागत है आप लोगों का फिर से एक ब्रांड न्यू वीडियो में। और पबजी में आ चुका है एक नया ग्लिच जो कि है भाई वॉइस ग्लिच। और आप वॉइस ग्लिच मतलब ऐसा होता है कि भाई आपका माइक ऑन है पर आपका बंदे आपका आवाज़ सुन नहीं पा रहा है एंड आप भी आपका बंदों का आवाज़ सुन नहीं पा रहे हो। तो मतलब ऐसा ग्लिच कई दिनों से ज़्यादा हो रहा है और मेरे साथ भी हुआ था। और कई लोगों का मतलब कई लोग बोल रहे हैं कि भाई वो वाला ग्लिच मतलब सिम कार्ड के लिए है, जियो सिम एंड एयरटेल का मतलब एयरटेल जो लोग यूज़ करते हैं उन लोगों के मतलब उन लोगों के साथ ज़्यादा हो रहा है। तो मेरे को तो ऐसा नहीं लगता है भाई लोग, क्योंकि मेरे पबजी में हर बार ग्लिच आता रहता है। तो मेरे को लग रहा है कि ये वाला भी एक पबजी का ही ग्लिच है। और ये ऐसा ग्लिच मेरे साथ भी हो चुका है। मेरे भी मतलब माइक ऑन होने के बाद भी मेरे बंदा आवाज़ सुन नहीं पा रहा था। तो आप लोगों के साथ भी ऐसा हो रहा है तो ये वाला वीडियो आप लोगों के लिए है। तो ये वाला वीडियो आप लोग पूरा देखना और एकदम सिंपल सा ट्रिक है। ये वाला ट्रिक आप लोग फॉलो करोगे तो आपके साथ मतलब ये वाला आपका भी माइक सॉल्व हो जाएगा, माइक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो हमको सबसे पहले क्या करना है, हमको सबसे पहले ने और गाइज आपको सीधा होम स्क्रीन में आ जाना है एंड सेटिंग में जाना है। और सेटिंग में जाके आपको सर्च करना है DNS एंड इधर जैसे DNS सर्च करोगे तो आपके सामने आ जाएगा प्राइवेट DNS करके ऐसा ऑप्शन। और इधर आपको क्लिक करना है और इधर थोड़ा सा स्क्रीन स्क्रॉल करना है और इधर आ जाना है प्राइवेट DNS करके ऐसा ऑप्शन में इधर आपको क्लिक करना है। और जैसे इधर आप क्लिक करोगे तो आपका DNS मतलब इधर ऑफ रहेगा, ऑफ करके ऐसा ऑप्शन रहेगा। तो आपको क्या करना है, आपको सीधा इसको ऑटो में करना है। और जैसे आप लोग ऑटो में करोगे तो ऑटो में करने के बाद आपको पबजी ओपन कर लेना है। और ऑटो में करके आपको पबजी ओपन कर लेने के बाद आपका फिर भी वॉइस ग्लिच फिक्स नहीं हुआ तो आपको फिर से आ जाना है सेटिंग में एंड सेटिंग में जाके फिर से DNS सर्च करना है, DNS सर्च करना है और प्राइवेट DNS में आना है। और फिर से आपको जाना है प्राइवेट DNS में और जो इधर आखिर में है और डिजाइनेड बाय प्राइवेट DNS और इधर आपको आ जाना है। और जैसे आप लोग आ जाओगे तो इधर लिखना है आपको DNS.Google और सिंपली सेव कर लेना है। आपको तभी ये वाला ऑप्शन में जाना है जब आपका ऑटो में करने के बाद भी आपका वॉइस ग्लिच नहीं हुआ तो। और आपका ऑटो में करके वॉइस ग्लिच हो गया मतलब वॉइस ग्लिच फिक्स हो गया तो आपको ऑटो में छोड़ देना है और इधर डिजाइनेड प्राइवेट में DNS में नहीं आना है। और आप सबसे पहले ऑटो में चेक करना, उसके बाद इधर ये वाला ऑप्शन में डिजाइनेड प्राइवेट DNS में आना। ओके, तो ये वाला ट्रिक आप लोग ज़रूर ट्राई करना। और इधर क्या करना है, इधर आपको एकदम बैकग्राउंड से सब कुछ क्लियर कर देना है। और सब कुछ क्लियर कर देने के बाद और आप लोगों को इधर बैकग्राउंड से सब कुछ क्लियर कर देने के बाद फिर से आपको पबजी ओपन कर लेना है। और आप लोग जैसे पबजी ओपन कर लोगे तो इधर पबजी में आप लोग आ जाओगे। तो इधर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, मेरे एक बंदों को बुला के देखता हूँ आता कि नहीं। हेलो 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 हेलो, मेरा आवाज़ आ रहा है क्या? मेरा आवाज़ आ रहा है क्या? हेलो, आ रहा है? मेरा ग्लिच था भाई, मेरा ग्लिच था पबजी वॉइस ग्लिच। तो भाई लोग आशा करते हो आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ और ये वाला ट्रिक आप लोग फॉलो करोगे तो ज़रूर फिक्स हो जाएगा आप लोगों का वॉइस ग्लिच पबजी का। तो यार आप लोग चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब मारो। और आप लोगों को दोस्त लोगों के साथ ऐसा हो रहा है, फ्रेंड के साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप लोगों का फ्रेंड के साथ भी ये वाला वीडियो शेयर कर दो। और हम लोग 200 सब्सक्राइबर की बहुत ही करीब है तो यार सब्सक्राइब मारो और जाओ यार आपका पबजी ग्लिच सॉल्व करो एंड आपका दोस्तों के साथ जाओ बहुत वॉइस सेट करो। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।